बेसन भिंडी बनाने के लिए हमें 2 चम्मच बेसन चाहिए, 1 कटी हुई प्याज, 2-3 हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला। अब इन सारी चीज़ों को एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे पानी डालकर। इस तरह आप बनाइए बेसन भिंडी, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। ये हमारा घोल तैयार हो गया है। इस तरह घोल तैयार कर लीजिए। आइए अब हम बेसन को हल्का सा बिना तेल घी का रोस्ट करते हैं। हल्का सा गोल्डन ब्राउन तक इसको चलाते रहेंगे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम बिल्कुल कम होना चाहिए। इस तरह हम 5 मिनट तक बेसन को भूनते रहेंगे। अच्छी तरह भून जाए फिर निकाल के हम भिंडी को फ्राई करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा बेसन हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चला है। अब इसे हम अगले बर्तन में निकाल के रखेंगे, फिर हम भिंडी बनाते हैं। ½ kg हमने भिंडी लिया था और इस तरह हमने सारे भिंडी को कट कर लिए, धो के अच्छी तरह वॉश करके इसको इस तरह हमने कट किया है। अब हम आइए बनाते हैं मसाला भिंडी। कढ़ाई गरम हो चुका है, अब इसमें ऑयल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, अब इसमें राई डालेंगे। राई अच्छी तरह चटक चुकी है, इसमें हरी मिर्च और उसके बाद प्याज जो हमने काट के रखा था। ध्यान रहे फ्रेंड, हल्का सा बस इसको प्याज को हल्का सा ब्राउन करनी है, उसके बाद भिंडी डालेंगे इसमें। उसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे ताकि भिंडी में अच्छी तरह भून जाए। हल्का सा भिंडी पका लेते हैं, उसके बाद हम मसाला डाल के पकाएंगे। इस तरह भिंडी को हल्का सा फ्राई कर लीजिए। ये हमारा भिंडी हाफ पक चुका है, हल्का सा ब्राउन हो चला है। अब इसमें लहसुन का जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो डालेंगे। अब इसमें सारे मसाले जो हमने घोल बना के रखा था वो डालेंगे और इसको अच्छी तरह सारे मसाले पकाएंगे। ये हमारा भिंडी देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में मसाले के साथ। अच्छी तरह सारे मसाले पक जाएंगे, उसके बाद हम बेसन डालेंगे। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिए बेसन भिंडी बनाने का। 2 रोटी ज़्यादा ही खा लेंगे यार, इतना स्वाद बनता है। ये हमारा मसाला भून के तैयार हो गया, मसाला भिंडी। अब इसी टाइम हम जो रोस्ट करके बेसन रखे थे ना उसको हम डालेंगे। 2 मिनट तक मिलाने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे। ये देखिए हमारा मसाला भिंडी बेसन तैयार है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है बनके, खाने में कितना टेस्टी लगेगा। 2 रोटी ज़्यादा ही खा लेंगे। इस तरह आप मेरी तरह बना के देखिए।